अस्सलाम वालेकुम। ये कुछ न्यू स्टॉक आया है और मैं आपको इसका रिव्यू दे दूँ। ये बेसूस की केबल आई हैं ओरिजिनल 20 वाट में आईफ़ोन टू टाइप सी पावर बैंक वगैरह के लिए। इसके अंदर एक बेसूस में ये भी है आईफ़ोन टू टाइप सी के अंदर पावर बैंक ही है। ये स्टॉक भी है, ये स्टॉक भी है। ये एडाप्टर आए हैं टॉप के 18 वाट के फास्ट चार्जिंग। इसका स्टॉक भी मिल जाएगा आपको। ये आया USB से टाइप सी के अंदर स्टॉक की केबल है, बहुत ज़बरदस्त है फास्ट चार्जिंग के अंदर। इसका भी स्टॉक पड़ा हुआ है। USB से आईफोन की है, ये भी स्टॉक की केबल है, बहुत अच्छी है, पावर बैंक वगैरह के लिए सूटेबल है। ये सामने स्पीकर्स पड़े हुए हैं, सोलर पैनल वाले स्पीकर्स हैं सब। ये ईयरबड्स पड़े हुए हैं, A10s ईयरबड्स भी मिल जाएंगे। ये बीट्स के भी पड़े हुए हैं, वावा के भी पड़े हुए हैं, एयरपॉड्स प्रो, ओप्पो भी पड़ा हुआ है, M10, ये सब सामने पड़ा हुआ है। साउंड पिक्चू कैप्सूल एंकर जोलो, ये NC जापान, और ये वाले हल्के वाले भी पड़े हुए, हल्की क्वालिटी। ये केबल्स हैं बहुत ज़बरदस्त टाइप सी के अंदर। ये नेक बैंड है। ये टाइप सी टू टाइप सी के अंदर केबल दोबारा रीस्टॉक हुई है, बहुत डिमांड में है, बहुत ज़बरदस्त केबल है, फास्ट चार्जिंग सपोर्टेड है ये सब। ये USB से माइक्रो एंड्रॉयड वाली हवावे की ओरिजिनल केबल्स हैं, ये कुछ ही बची हैं अब। ये भी हवावे की लॉन्ग लेंथ केबल है, एंड्रॉयड की ओरिजिनल है ये। और ये आईफोन से टाइप सी की केबल हैं, ये भी बहुत ज़बरदस्त हैं, 6 एम्पियर पास सपोर्टेड है, कॉपर में है सब ये केबल्स वगैरह। ये सब स्टॉक, थोड़ा इसमें पुराना रिव्यू दिया मैंने एयरबड्स वगैरह का, बाकी ये अभी सब न्यू आया है। ये चार्जर बहुत ज़बरदस्त है, एडाप्टर जो है 18 वाट का 3 USB पोर्ट के अंदर है। ये आईफोन वगैरह सब के लिए सूटेबल है।